तो गाइस देखो एक चीज़ दिखाऊँ आपको सरप्राइज। देखो मैंने कान छिलवा लिया, कैसा लग रहा है? ये लग रहा है नहीं अंडरवियर और यार सही लग रहा है? कमेंट में बता देना कैसा लग रहा है, ठीक है? थंबनेल भी यही डाल दूँगा मैंने कान छिलवाया है ना, वैसे सही तो लग रहा है। कमेंट में बता देना बट कैसा लग रहा है, निकलवा दूँगा मैं इसे, टेम्परेरी है वैसे, ठीक है? बता दूँगा मैं, बताने मतलब बता देना। मिलेगा भी इसको दे दो। किसको? ले डिम्पी भाई ये धागा ले, और ये ना खूना नहीं चाहिए भाई। डिम्पी भाई बहुत मेहनती लड़का है, इसका रिश्ते की बात मतलब रिश्ते कमेंट करो क्या रखता है इसके लिए लड़की चाहिए, बहुत मेहनती लड़का है, खुश रखेगा आपकी लड़की को, जो भी अपनी लड़की देगा डिम्पी को। भाई अपना कंटेंट बना लेना। अपना कंटेंट ही तो बना रहा हूँ मैं, ये कंटेंट है। कंटेंट ही है भाई ये। अरे वो सेंटेंस चलना नहीं काटना स्कूटी सब भी ओए पिन देख, पिन रखी है, रखी रहने दे, रख देना, अंदर मेरा ही है। अरे उठा लेना फिर तू ढूंढेगा पिन वगैरह। तो भाई निकाल ली मैं स्कूटी, क्योंकि एक हाथ से मेरे से स्कूटी नहीं चलती, चलाएगा डिम्पी कि पता नहीं मैं चलाऊँगा, ठीक है? बारिश भी है यार, ये स्कूटी का नाश कर दिया बिल्कुल, कैसी हो रही देखो, ये कैसा लग रहा है? और फिर तो भाई जब निकल चुका है जिम के लिए, देखो कैसा लग रहा हूँ आज, है ना? और फिर मैंने इसको लगा लिया हल्दी और तेल, क्योंकि नुकसान नहीं होगा, एक दो दिन में ठीक हो जाएगा। वैसे भी ये नहाने वाने में अगर पानी चला गया तो पक जाएगा, ये लग भी सकते हैं। तो दिन की आ रहा पता नहीं कहाँ चला गया, तो चलते हैं। किधर है यार ये, तो दिखाते हैं तब हम निकल के जिम के लिए ब्लैक कॉपी कर ली है। 2 दिन लोवर फटा था गाइस, वो भी ठीक हो चुका है। यही था लोवर, बस सिलाई दिखा दियो, ठीक है? जैसा फटा था ना सिलाई दिखा दियो, यही लगा यही पार्किंग और फिर लगा भाई की प्राइवेट पार्किंग है आज। चलो सही है, हमारी प्राइवेट पार्किंग भी है। दिखा इतना समझ नहीं आ रहा था। अरे कुछ भी ना आ रहा बे, अच्छा लो सिलवा लिया। चलो भाई चलते जिद्दे, मैंने हल्दी वो भी लगा लिया, हल्दी और तेल देखियो, देख लिया। चलो भाई चलते जिम के अंदर। देखो सुनी तू ऑन रोड की पैक मारता चल है। अंकल जी चलना तो आगे लगी भाई बाइसेप्स वर्कआउट। चलना है, चल थोड़ी देर और रुका नहीं, तैयार हो जाओ, चल चलना। ये पढ़ रहा हूँ। तो बस हम जा रहे हैं घर, अब वर्कआउट अपना हो गया है, बाइसेप्स हमारे हमने, ठीक है? पंप आ रहा बहुत तगड़ा, कुछ दिखा नहीं सकता, कोई बनाने वाला है ही नहीं, कैसे दिखाऊँ, है ना? सब अपने वर्कआउट में दीजिए, ज़्यादा ही बड़ा नहीं है। चलते हैं, ठीक है? यार हम दिखा क्यों नहीं पाते पब्लिक को यार, हम तो कुछ खा रहे हैं, इसका रीज़न बता दे। हमारे अंदर दिखावटी बना है ये बात राइट, ये अच्छा लगा, अच्छी बात है, बुरी बात है, कमेंट सेक्शन में अपना जवाब दे। 50 की चीज़ को 500 का बताने का शौक नहीं है, ये बात अच्छी है। जो और यूट्यूबर करते हैं ना, कुछ खाएंगे तो दिखाएंगे, आया 100 का, मैं बताएंगे 1000 का, आया कुछ नहीं, गिलास थोड़ा 12 आना वाला। हाँ। तो गाइस हम ये दिखावा नहीं करते, बट अब हम भी अब हम जा रहे हैं जूस पीने, हाँ बट वो जरूर दिखाएंगे, ठीक है? दिखाएंगे, ठीक है? आई लव यू गाइस, सपोर्ट करो अंधेरे में, सपोर्ट। तो गाइस पता नहीं हमारी स्कूटी में क्या दिक्कत आ गई, कल रेस की तार सही करवाई थी, बट अब पता नहीं क्या दिक्कत आ रही है। हो रही है अब चला तेज चला एक बार, तेज रहते
पता नहीं, अरे टायर वगैरह में तो नहीं नहीं वही था। पता नहीं क्या अरे न ढीला हो गया उसका। क्या दिक्कत है। यो गड्ढों में तो कुदा देवे ब्रेकर वगैरह हाँ। पे था। पता नहीं क्या दिक्कत आ रही है। चलो कल ठीक करवाते हैं इसको भी। चलो और इस ब्लॉग को कल कंटिन्यू करते हैं। अब ना 2 दिन का ब्लॉग, मतलब कि पूरा एक लंबा ब्लॉग बनाऊंगा 2 दिन का इकट्ठा। हाँ अच्छा, और मतलब 2 दिन की सारी सबको डाल दी। अरे यार 2-4 तो बढ़ेंगे, 5-5-6 मिनट में नहीं हो पाते 2-4 कंप्लीट। मज़ा भी नहीं आता होगा यार, लोग अगर देख रहे हैं तो। वही पुरानी शक्ल, वही गंदी पुरानी नहीं बोल, वही गंदी शक्ल, वही आंटना फिरना, वही सेम इसी सेम। जगह पे नई नई चीज़ ठीक है दिखाते गाइस, अभी हमारी छुट्टी है, छुट्टी होएगी हमारी, फिर हम सैटरडे को या संडे को कहीं घूमने जाते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। विम्पे कहाँ जा रहा अभी? तो गाइस हम निकल चुके हैं। कल का ब्लॉग अब कंटिन्यू कर रहे हैं। रेस दे रेस। तभी भी जा रहे हैं बाहर कुछ काम करने, घर का कुछ काम है। देख रहा जैसी मेरी आंख लेंस लगा के है ना बुआ की देख। बुआ नमस्ते। नहीं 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 देख रहा साले, मेरी बुआ देख रहा कितने फैशनेबल है। जैसी आंखें मेरी लेंस लगा के है ना, मेरी बुआ की बिना लेंस लगाए है, वो भी हरियाणा के अंदर रह गई। और वो भी तो जय श्री राम मेरे भाइयों, जय शिव शंभो, जय शंभो। कैसे हो आप सब? जय श्री केदार। अभी हम जा रहे हैं बंदों को पकड़ने, कुछ काम है आज घर हमको पे। थोड़ा छत का काम करना है ना, बिफोर आफ्टर करेंगे आज छत का, जैसे घर काम करते फोटो आए खींच के स्टोरी डाल देंगे। मेरे ब्लॉग में आप देखते आए हो कि हम घर का बिफोर आफ्टर करते आए, लेकिन आज हम करेंगे छत का बिफोर आफ्टर। छत का बिफोर आफ्टर करते हैं, आज देखते हैं तो आपको भी दिखाते हैं। और आपको भी दिखाते हैं। मिलते हैं आप सभी जो थोड़ी सी देर में, बस समय थोड़ा सा समय दीजिएगा। ये बाली कैसे लग रहा है? और हाँ तेरी दिन पे दिन इसको इतना कर दूंगा ना गाइस, मेरे मुंह तक आएगा, देखो यहाँ तक। तो मिलते हैं आपको आगे। सोने अभी यहाँ पे नहीं आने का देखा। सब आए बन से भाई अगर 2 दिन कंटिन्यू बारिश होगी ना, तेज वाली, अपनी वीडियो में ले लो। 2 दिन अगर कंटिन्यू बारिश हो गई तो दिक्कत हो जाएगी यहाँ पे। तो नहीं कम होएंगे, अभी जा रहे हैं घर भाई, वैसे संतूर करवानी है। कैसे संतूर? काम है। आपने खाया जाऊँगा गर्म छत संगवाने, बताया था ना आपको। देखो भाई कैसा लगा हुआ है, गाठ हो रही है बढ़िया। ये नीचे उतार रही है। कहाँ पे? कौन सी मंजिल? मंजिल नहीं, नीचे फेंक रही है उधर जहाँ वो चप्पल दिख रही है ना। ये बहुत से डी का ये भी आ गया। चल बंद। सीनू बोल रहा, सीनू बाबू आप बैठता है इसमें। हाँ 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 बहुत बढ़िया, थोड़ी सी और टाइट कर दे। तो भाई तो भाई मेरे लिए फंटा गर्मी लग रही है बहुत ज़्यादा, पेटी वेटी उतरवाए ना इसलिए। तो भी चलते कर कालू के साथ मजा और तो भी चलते घर क्या आ दो फंटा पीते हैं नंबर की तो भाई जब निकल चुके हैं। कितना टाइम हो रहा? 6:30 6:30 बजे हम जा रहे हैं भाई। जिसको मिलना है 6:30 बजे पहुंच जाओ दिन के बाद। वो पीछे पीछे आ गए मेरे, वो आकर नहा दो सब। ओए कैसे करता तू है? नहाया नहीं मैं। बाड़ी भी है, बाड़ी में अद्धी तेल भी है। अभी चलते हैं जिम के बाहर। अनिकेत आ रहा और गोलू का स्कूल दोपहर का स्कूल है उसका। तो भाई हम पोस्ट के जिम के रहा उसका, जिसको मिलना है तो यहाँ जाओ फिर फ्लेक्स के नीचे। ओ यार ये तो ज़्यादा दिख रहा, ज़्यादा लग गई हल्दी तेल। आज है मेरी बैक वर्कआउट। और विम्पी तेरा क्या है? ट्राइसेप्स। विम्पी के ट्राइसेप्स। ठीक है तो आज मारेंगे एकदम बढ़िया भाई। आज कर रहा हूँ ट्रेडिंग बहुत
फिर हम बना देना। ओ अरे सही ना चूतिया काट दे उसका। हाँ मैं कह रहा दुबई से इम्पोर्ट करवाया था उसका फोन, एक बंदे का चूतिया बना दिया। कह रहे दुबई से, कहाँ से लिया था बोल भी नहीं, रोहिणी से लिया था एक साल। कह रहे दुबई फोन, वो बंदे ने कह दिया हमने कि दुबई तो मंगवाया फोन। अरे हम तो ये चूतिया बना दे इसका तो। ओके बाय। तो भाई जिम से तो हम निकल चुके हैं, बट अभी इधर आए क्या है SCF, ये चिकन कॉर्नर पे। तो आपको ही पता ही है सावन चल रहे, बट चिकन खा नहीं सकते। अब बॉडी को मेंटेन रखना है तो चिकन तो खाना ही पड़ेगा, ये बात आपको ही पता है ना। तो मैं नहीं खा रहा, विम्पी खा रहा है। कोई नहीं बोले ना आपसे आज जोड़ के खाने का बेचारा, मैं नहीं खा रहा। मैं तो पनीर खाऊंगा अभी सादा, सावन के बाद ही देखते हैं, तो उसके बाद प्रोटीन लेकर आऊँगा। जल्दी से कमेंट करो कौन सा प्रोटीन बेस्ट है, प्लीज़ ज़रूर करना कमेंट, ठीक है। ये कैसे ये बात और जा रहे जूस वगैरह पीने, पनीर वगैरह खाने, तो भी चलते हैं। ये बात कैसी है, कहाँ गई? ओ चली गई। तो गाइस आज हो रही है चीट मिल डिम्पी। अगर रोहित भाई अगर देख रहे हो आप तो आप देख लो, चीट मिल हो रही है यहाँ। मोमोज करवा लियो आज मैंने। किसके क्या लिए? लोग बना रहा है किस के लिए? अच्छा सीनों के लिए, चल ठीक है। बोल लूँगा, पटाता हूँ मैं। फोन था जाओ घर पे जाओ। 2 मिनट रुको, फ़ोन आ रहा है भाई का। तो गाइस हम अब घर आ चुके हैं, तो अब घर पे बैठ कर डाइट वगैरह ले रहे हैं। डाइट में है ये पनीर, हाँ पनीर ही है। पनीर में डाला मैंने वो क्या बोलते हैं, मैगी मसाला, नींबू, अच्छे लग रहे हैं। बट डाइट भी है, क्या करें। तो इस ब्लॉग को करते ही एंड, कमेंट में अपना प्यार तो क्या ही बताना है, तो सही है नहीं है, ठीक है। ओके बाय।